दोस्तों, मौसम के बदलते ही कई लोगों को सर्दी ज़ुकाम की शिकायत आने लगती है और कई लोगों को तो ये पूरे साल होता रहता है। सर्दी ज़ुकाम होने से पूरे शरीर में दर्द, सिर दर्द, नाक बंद, सांस नहीं आना और नाक से पानी भी निकलने लगता है। और ये ज़्यादा न बढ़े, इसके लिए जल्द से जल्द इसका उपचार करना चाहिए। तो आइए इस वीडियो में हम आपको सर्दी ज़ुकाम ठीक करने के 10 घरेलू नुस्खे बताएंगे, जिन्हें यूज़ करके आप अपनी सेहत को ठीक कर सकते हैं। आइए जानते हैं क्या है वो घरेलू नुस्खे। पहला है लहसुन। दोस्तों, लहसुन एक बहुत ही अच्छी औषधि है सर्दी ज़ुकाम के लिए और ये आसानी से आपके किचन में मिल जाती है। लहसुन की 1 या 2 फाँक को 1 चम्मच शहद के साथ लेने पर सर्दी ज़ुकाम में आराम आता है। दूसरा है शहद का उपयोग। 1 चम्मच शहद दिन में 2 से 3 बार लेने से सर्दी ज़ुकाम में आराम आता है। या फिर 1 गिलास गर्म दूध में 2 से 3 चम्मच शहद मिलाकर रात को सोने से पहले लेने से सर्दी ज़ुकाम में आराम मिलता है। तीसरा, मसालेदार चाय। मसालेदार चाय के सेवन से भी आप सर्दी ज़ुकाम को दूर कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आप जो चाय बनाते हैं उसमें अदरक, लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी और जायफल या जायपत्री डालकर एक अच्छी मसालेदार चाय बना सकते हैं और उसके सेवन से सर्दी ज़ुकाम को ठीक कर सकते हैं। चौथा है अदरक और शहद। सर्दी ज़ुकाम को ठीक करने का एक अच्छा उपाय अदरक और शहद भी है। अगर आप 1 गिलास गर्म पानी में 2 से 3 इंच के अदरक टुकड़े को कूटकर उबालेंगे और फिर कुछ ठंडा होने पर उसमें 2 से 3 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लेने पर सर्दी ज़ुकाम में आराम आता है। पांचवा, प्याज। दोस्तों, प्याज को भी शहद के साथ लेने से सर्दी ज़ुकाम में बहुत आराम आता है। छठा है दालचीनी। दालचीनी एक बहुत अच्छी औषधि है जो कि न सिर्फ मसाले के रूप में बल्कि बहुत से रोगों में भी फ़ायदा पहुंचाती है। दालचीनी के आधा चम्मच पाउडर को 1 चम्मच शहद के साथ लेने से सर्दी ज़ुकाम दूर होता है। सातवां है काढ़े का उपयोग। दोस्तों, काढ़ा एक बहुत ही पुराना नुस्खा है सर्दी ज़ुकाम और बुखार आदि को दूर करने का। ये कई बीमारियों की एक बड़ी दवा है। काढ़ा बनाने के लिए आपको 1 गिलास पानी को गर्म करना होगा और उसमें अदरक, लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी, गुड़, हल्दी और जायफल या जायपत्री डालकर खूब उबालना है। इसे तब तक उबालना है जब तक 1 गिलास पानी का आधा न रह जाए। फिर उसे छानकर ठंडा होने दें। थोड़ा ठंडा होने पर आप इसे धीरे धीरे पिएं। इस काढ़े को आप दिन में 2 से 3 बार लें और आप देखेंगे कि एक ही दिन में आपका सर्दी ज़ुकाम ठीक होने लगेगा। आठवां है तुलसी का उपयोग। दोस्तों, तुलसी भी एक बहुत अच्छी दवा है सर्दी ज़ुकाम और बुखार के लिए। इसके लिए आप तुलसी की 10-15 पत्तियों को पीसकर 1 गिलास पानी में जिस तरह से आपने काढ़ा बनाया है उसी तरह से 1 गिलास पानी को गर्म करके उसमें 10-15 तुलसी की पत्तियों को पीस के डालकर उसका काढ़ा बनाकर दिन में 2 से 3 बार सेवन करने पर सर्दी ज़ुकाम में बहुत आराम आता है। 9वां है गुड़ का उपयोग। दोस्तों, जब भी किसी को सर्दी ज़ुकाम होता है तो उसके शरीर में ठंड और कफ बढ़ जाता है। गुड़ एक बहुत अच्छी दवा है कफ को दूर करने के लिए, क्योंकि गुड़ की तासीर बहुत गर्म होती है। इसलिए गुड़ कफ को जल्द से जल्द दूर कर देता है। अगर आप सर्दी ज़ुकाम होने पर गुड़ का सेवन करेंगे तो बहुत ही जल्द आपको सर्दी ज़ुकाम और कफ में आराम आने लगेगा। 10वां और आखिरी उपाय है चिकन सूप। दोस्तों, चिकन सूप में बहुत ही अच्छे पोषक तत्व, विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं। इसलिए चिकन सूप सर्दी ज़ुकाम पर बहुत जल्द असर करता है। अगर आप चिकन सूप नहीं लेते हैं या आप वेजिटेरियन हैं तो आप चिकन सूप की जगह सब्जियों का सूप बनाकर उसे ले सकते हैं। दोस्तों, ये सभी नुस्खे घरेलू उपाय हैं, आप इनको कर सकते हैं। ये सारे उपाय सर्दी ज़ुकाम में कारगर हैं। आप इनमें से किसी भी उपाय को करके अपनी सेहत को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि इस वीडियो में हमारे द्वारा बताए गए उपाय आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। आप इन्हें इस्तेमाल करें और हमें अपना एक्सपीरियंस शेयर करें।